Good morning, class. Say good morning to ma'am. How are you all? Say I am fine. Thank you. I am fine. Thank you. Repeat after me. How are you all? I am fine. Thank you, ma'am. Okay. So class, today is your maths class. Which class is this? This is your maths class. Today I'm going to teach you how to write in your worksheet. How to do in your worksheet. आप अपनी मैथ्स की वर्कशीट में कैसे वर्क करेंगे? जब आपको वर्कशीट सेंड की जाएगी, आप उसमें किस तरह से कंप्लीट वर्क करेंगे? ठीक है? Before we will start the class, we will do about day, date, shape, color, fruits, and sentence of the week and word of the week. We will do our weekly chart. Class start करने से पहले हम क्या करेंगे? Weekly chart करेंगे. Okay? So, who want tell me what is the day today? What is the day today? Today is Monday. Today is Monday. And what is the date today? Today is 17 May 2021. And month of the year? May. Month of the year कौन सा है? May. 17 May 2021. Now, see this chart. Which shape is this? Which shape is this? This is your sphere shape. Like a circle. इसे क्या बोलते हैं? Sphere. Ball देखी है ना आपने? बॉल कौन से शेप की होती है? पूरी बॉल, गोल, राउंड राउंड, ऑल साइड्स राउंड ना, तो उसे क्या बोलते हैं? स्फीयर. स्फीयर, स्फीयर शेप. शेप ऑफ द वीक इज स्फीयर. नेक्स्ट, कलर ऑफ द वीक इज ऑरेंज. ऑरेंज, कलर ऑफ द वीक इज ऑरेंज. रिपीट आफ्टर मी. ऑरेंज. वेरी गुड. नेक्स्ट, फ्रूट ऑफ द वीक. Fruit of the week is also orange. Color is also orange and fruit of the week is orange. Who likes orange? Yes, all children like orange. Next, sentence of the week. Sentence of the week is today is sunny day. Today is sunny day. Today is sunny a sunny day. Today is a sunny day. Next, word of the week is sunny. Word of the week is sunny. Word of the week क्या है? Sunny. तो अभी हमने क्या किया? Shape of the week sphere. Color of the week orange. Fruit of the week orange. Sentence of the week today is a sunny day. Word of the week sunny. And month of the year May. This is our weekly chart. Okay. Start. So class, let's start our class. इसमें हमने आज क्या करना है? Revision worksheet. Revision worksheet. हम revision worksheet कौन सी notebook में करेंगे? Maths notebook में. This is your मैथ सब्जेक्ट. हम कौन सी नोटबुक में रिवीजन करेंगे? मैथ्स नोटबुक में. जो आपकी मैथ्स की नोटबुक है, आपको उसमें ही वर्क करना है. ओके, यू आर डूइंग योर वर्क इन मैथ्स नोटबुक. सबसे पहले आपने फर्स्ट ऑफ ऑल डेट लिखनी है. राइट द डेट इन देयर साइड. एंड डे लिखना है. व्हाट इज द डे टुडे? मंडे. ऐसे ही जी आई एस ज्ञानत इंटरनेशनल स्कूल का नेम लिखना है. जी आई एस लिखना है. सब्जेक्ट लिखना है मैथ्स. रिवीजन वर्कशीट. ओके, ये आपके पेरेंट्स आपको बना के दे देंगे. नेक्स्ट, राइट द नंबर. फर्स्ट क्वेश्चन इज राइट द नंबर. आपको नंबर्स लिखने हैं. राइट द नंबर. यू हैव ऑलरेडी डन दिस टू नंबर्स ना. आपने ये टू नंबर्स राइट किए हुए ना, आपको आते हैं ना. You have already done this number 1 and number 2. So,
Which number is this? Which number is this? This is 1. In below side, you write the 1 number. Trace all the dots up to down. This is number 1. Number 1. Okay, आपको कैसे करना है? Write the number up to down. Number 1. Number 1. ठीक है? ये आपको सबसे पहले 1 number करना है. Next is number 2. This is your number 2. 2. So, trace the all dots. Dots के ऊपर ही आपको trace करना है. ठीक है? Not here and there. This is number 2. Number 2. आपको maths की notebook में ही अपना work complete करना है. Complete your work in maths notebook. Yes, like this. Okay. Trace all dots. Number 2. This is write the numbers. 1 number. Number 2. आपको dot पे complete करना है. Complete your dots. Now, next page, in next page, question number 2, trace the dotted line. आपको दोबारा से क्या करना है? Lines को trace करना है. Which line is this? Anyone tell me, which line is this? Standing line. Standing line. अभी हम 1 भी बनाते हैं ना? This is your standing line. Trace all dots, like this. Up to down, up to down. This is your standing line. This is your standing lines. Standing line. इसे क्या बोलते हैं? Standing line. Trace करना है. आपको trace करना है. Okay? Trace the dotted line. मतलब dot दिए हुए हैं. मैम ने आपको आपको इसके ऊपर ऐसे trace करना है. This is your sleeping line. Which line is this? This is your sleeping line. You have already done na? Kya hua hai aapne? Sleeping line. Sleeping line. Left to right. Sleeping line. Complete this pattern. Standing line and sleeping line. Now, next is slanting line. Which line is this? This is your slanting line. Up to down, join the dots. Right to left, up to down. Right to left, up to down. Okay, आपको पूरी dots को join करना है. ऊपर से नीचे, ठीक है? इधर उधर कोई नहीं करेगा. Work आपको neatly करना है. बिल्कुल साफ work होना चाहिए, ताकि आपको marks भी अच्छे मिले. This is your revision worksheet. एग्जाम से पहले आपको रिवीजन वर्कशीट दी जा रही है कि आपको कैसे करना है. ओके, दिस इज योर टास्क. सो दिस इज योर रिवीजन वर्कशीट. नाउ नेक्स्ट पेज, क्वेश्चन नंबर 3. नेक्स्ट पेज में आपने क्या करना है? मैच द नंबर्स. मैच द नंबर्स. मैच करना है नंबर्स को. ओके, दिस इज नंबर 2, दिस इज नंबर 1. सो यू हैव फाइंड Where is number 2? Number 2 कहां पर है? यहां है? No. Yes. This one is number 2. So, you have match these 2 number. 2 to 2 number. Okay, आपको match करना है. इस 2 number को इस 2 number से match. क्योंकि ये भी 2 है, ये भी 2 है. Match the numbers. Now, number 1. Number 1. वन नंबर कहाँ है? वेयर इज नंबर 1? देयर इज नंबर 1. यस, यू राइट. नाउ मैच द नंबर 1. इस तरीके से आपको मैच करना है. वेयर इज नंबर 2? नंबर 2, नंबर 2. आपको बोथ नंबर को मैच करना है. नंबर 1, नंबर 1. Matching these numbers. ठीक है? This is your complete the question number 3. इस तरीके से आपको match the numbers करने हैं. Now, last question number 4. In the next page. Question number 1. आपने कौन से page पे किया है? First page पर. Question number 1.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू सेकंड पेज पर, क्वेश्चन नंबर थ्री नेक्स्ट पेज. नाउ लास्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर फोर. क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है. अच्छा, वन टेल मी व्हाट इज दिस ट्रीज. यस, हाउ मेनी ट्रीज आर देयर. हाउ मेनी ट्रीज आर देयर. एनीवन टेल मी कितने ट्रीज हैं. तो आपको क्वेश्चन में क्या लिखा है, काउंट एंड राइट. आपको क्या करना होगा, काउंट करने होंगे. कितने ट्रीज हैं आपको काउंट करने होंगे. नंबर वन एंड नंबर टू. वन ट्री टू ट्री. सो देयर आर टू ट्रीज. देयर आर टू ट्रीज. कितने ट्रीज हैं, नंबर टू. सो यू हैव टू राइट नंबर टू इन दिस साइड. कौन सा नंबर लिखोगे आप, कौन सा नंबर लिखोगे, नंबर टू. यू नो ना नंबर, हाउ टू राइट नंबर टू. वन कर्व वन स्लीपिंग लाइन. एक कर्व बनाना है फिर एक स्लीपिंग लाइन बनानी है. दिस इज नंबर टू. नंबर टू हमने क्यों लिखा है, क्योंकि हमने ट्रीज को काउंट किया है. यहाँ पे कितने ट्री बने हुए हैं, टू ट्रीज बने हुए हैं, वन एंड टू. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, नंबर टू लिखेंगे. ओके, नाउ नेक्स्ट व्हाट इज इट. दिस इज बॉल. हाउ मेनी बॉल्स आर देयर. हाउ मेनी बॉल्स आर देयर. ओनली वन बॉल. वन बॉल इज देयर. ओनली वन बॉल. ओके, तो आपको यहाँ पे कौन सा नंबर लिखना है, कौन बताएगा. हाउ मेनी बॉल्स, ओनली वन बॉल. सो यू हैव टू राइट ओनली नंबर वन. नंबर वन यू हैव टू राइट टेंथ लाइन. ओके, नंबर वन, नंबर वन. ओके, दिस इज योर नंबर वन. यहाँ पे वन बॉल थी तो हमने नंबर वन लिखा. यहाँ पे टू ट्रीज हैं तो हमने टू लिखा. क्यों, क्योंकि हमने काउंट किया है. काउंट एंड राइट. पहले काउंट करना है फिर आपको राइट करना है. काउंट करके कितने नंबर बने, वन एंड टू. सो वी हैव आई हैव राइट नंबर टू. ठीक है, आई एम राइटिंग नंबर टू. एंड ये कितनी बॉल्स हैं, हाउ मेनी बॉल्स आर देयर. ओनली वन बॉल. सो आई एम राइटिंग नंबर वन. ओके, मैंने कितना लिखा, नंबर वन. सो दिस इज योर मैथ्स वर्कशीट, रिवीजन वर्कशीट. पहले आपने क्या किया, राइट द नंबर्स किए. नेक्स्ट में ट्रेस द डॉटेड लाइन, मैच द नंबर्स एंड काउंट एंड राइट. दिस इज योर रिवीजन वर्कशीट. आपको PDF सेंड की जाएगी. आपको अपना वर्क कंप्लीट करके सेंड करना है. ओके, लाइक दिस. ओके, नाउ बाय बाय.